नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर अंशु मनीजा अरोरा है और आज मैं आई हूँ बात करने स्लीप एपनिया के बारे में। स्लीप एपनिया एक ऐसी बीमारी है जो अभी भी बहुत ज़्यादा चर्चित नहीं है। स्लीप एपनिया नींद में समस्या होती है जो कि खर्राटों के साथ पाई जाती है। आइए जानते हैं कि क्या आपको स्लीप एपनिया होने का रिस्क है। क्या आप खर्राटे लेते हैं? क्या आप सुबह उठते हैं तो आप टायर्ड रहते हैं और आपका मन करता है कुछ घंटे और सो जाते तो अच्छा रहता? क्या रात को आपके घर वाले आपको उठा के जगाते हैं और बोलते हैं आप बहुत खर्राटे ले रहे हैं या आपकी सांस लगभग रुक रही है? क्या आप बीपी की दवाई लेते हैं, खासकर 1 या 2 दवाई से आपका बीपी कंट्रोल नहीं हो पा रहा है? क्या आप शुगर की दवाइयाँ लेते हैं, कोलेस्ट्रॉल और हार्ट की मेडिसिन्स लेते हैं? क्या यंग एज पे किसी को हार्ट की और बीपी की प्रॉब्लम्स पता चल गई हैं? मोटापा है और मोटापा घट नहीं रहा है चाहे कितनी भी कोशिश कर लें? क्या आपको थायराइड की परेशानी है जो कि कंट्रोल नहीं हो पा रही है? अगर इनमें से किसी सवाल का जवाब हाँ है तो आपको स्लीप एपनिया का रिस्क है। स्लीप एपनिया ऐसी बीमारी है जिसमें रात में सोते समय खर्राटों के दौरान सांस का रास्ता कम हो जाता है। इसमें मोर देन 50% रुकावट आ सकती है और इस कारण ऑक्सीजन की मात्रा ब्लड में गिर सकती है। इससे ब्रेन में, हार्ट में और बाकी पार्ट्स में ऑक्सीजन की कमी आ सकती है। अनफॉर्चुनेटली स्लीप एपनिया के बारे में आज भी इतनी जागरूकता नहीं है, पर यह एक ऐसी कॉमन बीमारी है जो बहुत सारी बीमारियों के साथ लिंक्ड पाई गई है। इसकी वजह से थायराइड डिसऑर्डर्स, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम, हार्ट डिसऑर्डर्स, डिप्रेशन, एंग्जाइटीज़ तो हो ही सकते हैं। साथ में एक्सीडेंट्स का खतरा भी ज़्यादा हो जाता है क्योंकि दिन में बहुत ज़्यादा नींद आने की प्रॉब्लम हो जाती है। अगर आपको स्लीप एपनिया के बारे में और जानना है तो आपको स्लीप एपनिया का टेस्ट स्कोर पता करवाना चाहिए। ये बहुत ही आसानी से कुछ सिंपल क्वेश्चन है, इससे हम पता कर सकते हैं और स्लीप टेस्ट में ओवरनाइट आपकी सांस, आपकी नींद और ऑक्सीजन लेवल्स को मॉनिटर कर सकें। आइए जागरूक रहें और इस बीमारी से जीतें।